Hello students, I am Dilkush Vaishnu, your English teacher. Today we will learn about sound of O. आज हम पढ़ेंगे O साउंड। अब O का जो साउंड होता है टू साउंड वर्ड्स। कौन कौन से टू साउंड वर्ड? शॉर्ट साउंड वर्ड्स एंड लॉन्ग साउंड वर्ड्स। अब आप ये सोचेंगे कि शॉर्ट साउंड क्या होता है एंड लॉन्ग साउंड वर्ड्स क्या होते हैं। तो स्टूडेंट सबसे पहले अपन देखते हैं, जैसे कि ओ ये जो वर्ड्स होते हैं इसके लिए शॉर्ट साउंड यानी कि ओ, यानी कि जो अपन बोलते हैं ओ, तो ये क्या हो गया? शॉर्ट साउंड। अब इसी से लेते हैं लॉन्ग साउंड। लॉन्ग साउंड ओ ये जो साउंड निकलता है वो होता है फोनिक साउंड ऊ। इसको अपन कैसे लेते हैं? लॉन्ग साउंड में। जो अपन की जो ये वर्ड्स बने हैं आज इसी साउंड को लेके, तो सबसे पहले देखिए कौन सा साउंड में कौन सा फोनिक साउंड निकलता है। स्टार्ट करें। सबसे पहले बी ओ के बुक। अब स्टूडेंट्स ये जो वर्ड्स बने हैं इसमें कौन सा साउंड हो रहा है? शॉर्ट साउंड, क्योंकि इसमें कौन सा स्वर है? ओ का, क्योंकि बुक क्या दे रखी है पिक्चर में? बुक। नेक्स्ट साउंड देखते अपन, सी ओ के कुक। क्या है? कुक। शॉर्ट साउंड ना, तो पिक्चर किसकी दे रखी है? कुक। नेक्स्ट वर्ड देखे, एफ ओ टी फुट। क्या इसमें? फुट। पिक्चर्स फुट की। अब इसी से जो लॉन्ग साउंड के जो वर्ड्स हैं वो अब स्टार्ट करेंगे। नेक्स्ट स्टूडेंट्स, लॉन्ग साउंड वर्ड्स देखते हैं। लॉन्ग साउंड वर्ड में इसमें क्या होता है? सबसे पहले एम ओ एम मून। क्या फोनिक साउंड आ रहा है इसमें? ऊ। लॉन्ग साउंड वर्ड्स ना, मून की पिक्चर क्या है? मून। नेक्स्ट वर्ड डब्ल्यू ओ डी वुड। क्या इसमें? वुड। नेक्स्ट जेड ओ जू। क्या इसमें? जू। स्टूडेंट्स जो शॉर्ट साउंड वर्ड्स एंड लॉन्ग साउंड वर्ड्स जो अभी हमने पढ़े, अब इसी से कुछ और वर्ड्स अपन लिखते हैं। ओके, नेक्स्ट सम मोर वर्ड्स टू लर्न। स्टूडेंट्स जो कुछ वर्ड्स दे रखे हैं उसको हम क्या करेंगे? लर्न करेंगे, जो कि शॉर्ट साउंड वर्ड्स एंड लॉन्ग साउंड वर्ड्स। ओके, स्टार्ट। बी ओ टी बुड। क्या होगा इसका? बुड। नेक्स्ट सी ओ एल कूल। नेक्स्ट एफ ओ डी फूड। क्या वर्ड्स है? फूड। नेक्स्ट एस पी ओ एन स्पून। लॉन्ग साउंड वर्ड्स ना। नेक्स्ट वर्ड देखिए स्टूडेंट्स। नेक्स्ट वर्ड एच ओ टी हुड। नेक्स्ट एफ ओ एल फूल। ओके, नेक्स्ट वर्ड देखिए और जी ओ डी गुड। नेक्स्ट एन ओ एन नून। ओके, नेक्स्ट एल ओ टी लूट। पी ओ एल पूल। नेक्स्ट वर्ड एच ओ डी हुड। नेक्स्ट आर ओ एम रूम। स्टूडेंट्स जो कुछ वर्ड्स थे हमने लर्न किए, और भी वर्ड्स देखे। इसमें क्या वर्ड्स होता है? इसमें आर ओ टी रूट। टी ओ एल टूल। नेक्स्ट डब्ल्यू ओ डी वुड। नेक्स्ट बी एल ओ एम ब्लूम। ओके, S H
T shoot. Next word S-T O O L stool. Next word B-R-O-O-M broom. Next T-O-O-T-H tooth. स्टूडेंट्स आज हमने क्या पढ़ा था? साउंड ऑफ ओ ओ, जो शॉर्ट साउंड वर्ड्स एंड लॉन्ग साउंड वर्ड्स। स्टूडेंट्स आप भी घर पे बैठ के प्रैक्टिस कीजिए और अभ्यास कीजिए। जो मैंने वर्ड्स बनाए हैं उसका कौन सा स्वर में कैसे होता है आप भी लर्न करें। थैंक यू।